हेलो मिस्टर चरण, प्लीज पिक अप द कॉल। चरण जी, कोई आपको तहे दिल से याद किए हैं। आपके चाहने वाले का कॉल आया है मिस्टर चरण, प्लीज जल्दी से फोन उठाइए और बात कर लीजिए। कोई आपको तहे दिल से याद किए हैं। हेलो जी, प्लीज पिक अप द कॉल। आप किस काम में व्यस्त हैं चरण जी? कृपया एक नज़र अपने फ़ोन पर दीजिए, कोई आपसे बात करना चाहते हैं। हेलो मिस्टर, प्लीज पिक अप द कॉल।